गाइस दोस्तों आज लेकर आए हैं जियो कीपैड मोबाइल, जिसका दोस्तों मॉडल नंबर है B320। तो दोस्तों इसका जो बैटरी कनेक्टर है वो टूटा हुआ है, और देखिए दोस्तों इसके प्रिंट है जो वो मिस हो चुके हैं। ये देखिए दोस्तों, आपको जूम करा कर दिखाते हैं। ये देखिए दोस्तों, आज हम इनको रिपेयर करते हैं। रिपेयर जंपर की सहायता से किस प्रकार करते हैं दोस्तों, वीडियो को स्टेप बाय स्टेप देखते रहिए। और दोस्तों अगर हमारी वीडियो पसंद आती है तो हमारे यूट्यूब चैनल SK टेक्निकल पॉइंट को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद। देखते रहिए दोस्तों। दोस्तों ये अपना जो प्लस पॉइंट है ये है दोस्तों, यहाँ से हमें यहाँ एक जंपर करना होगा, ठीक है। और दोस्तों ये जो मेन बीच का पॉइंट है इसको दोस्तों यहाँ से यहाँ जंपर करना होगा। और देखिए दोस्तों आपके सामने चला कर दिखाते हैं। ये देखिए बैटरी कनेक्टर आपके सामने लगाते हैं। दोस्तों वीडियो को स्टेप बाय स्टेप देखते रहिए, वीडियो को मिस बिल्कुल ना करें। ये देखिए दोस्तों किस प्रकार रिपेयर कर रहे हैं। देखिए दोस्तों सबसे पहले जंपर कर रहे हैं, सोल्डिंग कर रहे हैं दोस्तों, सॉरी। आयरन की सहायता से देखिए दोस्तों जो अपना बीच वाला फॉन्ट है इसका जो प्रिंट है वो मिस है। तो दोस्तों उसे हमें जंपर करना है। जंपर कहाँ से कहाँ करना है दोस्तों, वीडियो को स्टेप बाय स्टेप देखते रहिए। देखिए दोस्तों ये वाला फॉन्ट है, यहाँ पे हमें जंपर करना होगा बीच वाले फॉन्ट से। दोस्तों वीडियो को स्टेप बाय स्टेप देखें इस वाले फॉन्ट से दोस्तों। ये देखिए दोस्तों आप ही के सामने जंपर लगा कर दिखा रहे हैं। वीडियो को स्टेप बाय स्टेप देखें, स्किप बिल्कुल ना करें दोस्तों। ये देखिए दोस्तों ये जंपर है जो हो चुका है। ये देखिए दोस्तों जूम करा कर दिखा देते हैं, आपको दिखाई दे रहा होगा दोस्तों। ये देखिए इस सिरे से इस वाले पॉइंट पर जंपर करने हैं, बीच वाले सिरे से, ठीक है दोस्तों।
और देखिए दोस्तों, अब चला कर देखते हैं मोबाइल चलता है या नहीं चलता है। वीडियो को स्टेप बाय स्टेप देखें। ये देखिए दोस्तों, आपके सामने ऑन कर दिखाते हैं। ऑन होता है नहीं होता, बैटरी कनेक्टर जो सक्सेस है या नहीं है। दोस्तों वीडियो को स्टेप बाय स्टेप देखते रहे, स्किप बिल्कुल ना करें। ये देखिए दोस्तों, अपना चार्जिंग कनेक्टर जो ओके हो चुका है। देखिए दोस्तों, बैटरी अभी हिल रहा है थोड़ा, क्योंकि इसके जो बैटरी का ये पॉइंट है ये टूटा हुआ है। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आई हो तो हमारे YouTube चैनल SK टेक्निकल पॉइंट को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।